दोस्तों, आप लोगों ने वेंटिलेटर के बारे में तो सुना ही होगा, लेकिन वेंटिलेटर क्या काम में आता है और पेशेंट को वेंटिलेटर में क्यों रखा जाता है, इसके बारे में आपको पता नहीं होगा। तो आज के इस वीडियो में हम इसी के बारे में बात करने वाले हैं, तो वीडियो को पूरा लास्ट तक जरूर देखिएगा। और अगर वीडियो आपको पसंद आता है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बाजू में लगे बेल आइकन को क्लिक करें ताकि नए वीडियो की अपडेट आप तक पहुंच सके। तो हेलो दोस्तों, मेरा नाम है एजाज और आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि वेंटिलेटर क्या होता है। दोस्तों, मेडिकल लाइन में वेंटिलेटर एक मशीन का नाम है जिससे मरीजों की ज़िंदगी बचाई जाती है। अगर आप हॉस्पिटल में जाते हो तो आप लोगों ने देखा होगा कि वहाँ पे लोगों को वेंटिलेटर में रखा जाता है। जिन लोगों को सांस लेने में समस्या आती है, यानी कि जो लोग सांस नहीं ले पाते हैं ठीक से, उनको वेंटिलेटर पर रखा जाता है ताकि वो लोग सांस ले सके। देश के सभी बड़े हॉस्पिटल में वेंटिलेटर होता है और इसका इस्तेमाल भी होता है। भारत के ज़्यादातर हॉस्पिटल में ये नहीं होता है। इसका कारण है इसकी कीमत। जो वेंटिलेटर है उसकी कीमत बहुत ही ज़्यादा महंगी होती है, इसलिए जो भी बड़े हॉस्पिटल है उसमें आपको वेंटिलेटर मिल जाएगा। इसका काम ये होता है कि अगर किसी के फेफड़े फूल चुके हैं या फिर उसे कोई बड़ी तकलीफ है, किसी की सर्जरी हुई है और अगर उन्हें सांस लेने में तकलीफ होती है तो वेंटिलेटर की मदद से वो सांस ले सकते हैं, यानी कि सांस लेने में वेंटिलेटर मदद करता है और इसीलिए उन्हें वेंटिलेटर पर रखा जाता है। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में इतना ही। आज के वीडियो में हमने जाना कि वेंटिलेटर क्या होता है। तो वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक कर दीजिएगा और व्हाट्सएप ग्रुप में और भी अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर जरूर कीजिएगा। और ऐसे इन्फॉर्मेशनल वीडियो देखते रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बाजू में लगे बेल आइकन को क्लिक करें ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो अपलोड करूँ तो उसकी नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके। और इस वीडियो से संबंधित किसी भी तरह का प्रश्न पूछने के लिए नीचे कमेंट करें।